नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक बेहद रंगीन और आकर्षक पक्षी के बारे में जिसे केल बिल्ड टॉकेन कहा जाता है। इस पक्षी का वैज्ञानिक नाम रामफास्टोस सल्फुराटस है और इसे इसकी अनोखी चमकीली चोंच के कारण पहचाना जाता है। इसकी चोंच पीली, हरी, लाल और नीली रंगों से भरी होती है जो इसे खास बनाती है। केल बिल्ड टॉकेन मुख्य रूप से मध्य और दक्षिण अमेरिका के घने वर्षावनों में पाया जाता है। यह पक्षी फल, छोटे कीड़े और कभी-कभी छोटे सरीसृप खाकर जीवित रहता है। यह आमतौर पर समूहों में रहता है और अपनी अनोखी आवाज के कारण भी जाना जाता है। इसका रंगीन रूप और मस्ती भरी आवाज जंगल के सौंदर्य को और भी बढ़ा देती है। हमें इस पक्षी और इसकी आवाज को सुरक्षित रखने के लिए जागरूक होना चाहिए। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब और लाइक करें। धन्यवाद।